Hey you guys, good morning from Leh. Can't tell you guys how excited I feel to be here. मतलब मेरी सारी memories जो last trip की थी ना, it's like I'm living those memories. अभी तो खैर शुरुआत ही हुई है, but trust me, I feel so happy. एक चीज़ बहुत ही अलग है. Last time जब मैं Leh आई थी लद्दाख की अपने trip पे, that was in December 2020. First of all, it was that time Leh was not open for tourists. Second, it was freaking cold. तो 90% ऑफ द शॉप्स वेयर क्लोज्ड, मतलब ये सिटी जो है बिल्कुल बंद ही थी ऑलमोस्ट उस टाइम पे. बट अभी इस टाइम पे देर आर सो मैनी टूरिस्ट हियर, सो मैनी टूरिस्ट, और सारे के सारे शॉप्स मोस्टली लाइक 90% ऑफ द शॉप्स आर ओपन नाउ. तो आज का प्लान कुछ भी नहीं है. पहला दिन है ले में आज, तो मैं अपने सारे फ्रेंड्स से मिलूंगी एंड आई जस्ट चिल एंड हैंग आउट, क्योंकि एनी वे आफ्टर 2-3 डेज आई हैव टू इंडल्ज इन वेरी हार्ड कोर ट्रैवलिंग. सो अभी मैं यहाँ अपने होटल से निकल रही हूँ एंड आई कैच अप विद अ फ्रेंड ऑफ माइन फॉर ब्रेकफास्ट. तो अभी निकलते हैं, ब्रेकफास्ट करते हैं एंड लेट्स सी हाउ द डे गोज. The only local authentic food. So courtesy to this place goes to Gatso. Tell me something about this place, Gatso. What should I tell about this place? No, this is nice place. I told you this is the only place where you can get authentic Ladakhi food. Okay. But if you can check out their menu, and it runs by two Ladakhi amazing girls, and they also support lots of local girls who are unemployed. They do employ them and do help them in this space, and and they also work in travel industry where they hire the guide only for women and girls. Yeah. Wow. So they support a lot. Place. Yes, so empowerment of women, empowerment, what do you call this here? Hi. Hello. शुरुआत में वी गॉट लकी, वी हैव कम टू दिस ऑथेंटिक लद्दाखी फूड प्लेस जिसके बारे में ज़्यादा लोगों को पता नहीं है. मुझे पता है बिकॉज गैत्सो सजेस्टेड दिस प्लेस. वी हैव सम लोकल फूड हियर, क्या है बताओ? टेन टेन चुतागी स्क्यू, टेन टेन इज अ बग विद पैनकेक विद एग्स एंड डीप. सो इवन दिस इज काइंड ऑफ सैंडविच इज व्हाट दे हैव, दे कॉल इट खंबीर, द लोकल ब्रेड. दिस द खंबीर, they roasted chili garlic here. It's a local product. Yeah, they make it here themselves. So okay. They manufacture within here. Here is my breakfast. I have ordered this Tenten, it's buckwheat pancake. For the pancake lover I am, and here is Gyat. So what have you ordered? It's nuts and veggies. Looks like pita pocket. The food looks really gorgeous. Taste मैं अभी थोड़ी देर में बताती हूँ, but देख के बहुत ज़्यादा अच्छा लगा. Let me try this. This is different, definitely. I mean, buckwheat pancake for the first time ever I'm having. But I love this chutney what they have given with lots of garlic and mint. It's good. Thank you, Gyatso. It's made of wheat. So khambir. Khambir. The dip is so tasty, and so is the chutney with mint and lots of garlic. But I love this one. And the best part is this place is very much in budget, so totally recommend you guys. मेरे को गैत्सो लेके आया था, all thanks to गैत्सो. So it's in Leh market itself and the very close to the church, and the place name is The Khambir. Do check out, and it's run by the women. Hi, do you want to come and say hi on the camera? Your name? Radha. Hi. Thank you.
सून आफ्टर द ब्रेकफास्ट आई हैव कम टू शांति स्तूपा. लेह में एक बहुत ही ज़्यादा फेमस टूरिस्टी साइट है ये, जहाँ मैं लास्ट टाइम नहीं आ पाई थी बिकॉज इट वॉज क्लोज्ड ड्यू टू कोविड इन दिसंबर 2020. स्तूपा तो थोड़ी देर में दिखाती हूँ आपको, बट मैन दिस वन मैं वापस से लास्ट वाले ट्रिप को ही रेफ़र करूँगी. जब मैं आई थी दिसंबर में, इट वॉज़ ऑल इधर कवर्ड इन स्नो या ये सब कुछ बिल्कुल ड्राई हो रखा था, तो बिल्कुल ब्राउन दिख रहा था. दिस टाइम आई कैन सी द डेजर्टेड माउंटेंस विच इज़ नॉट स्नो कवर्ड एंड ऑल्सो ग्रीनरी दिख रही है मुझे यहाँ पे. एनी वे ऑल्दो लेह में बहुत ज़्यादा टूरिस्ट हैं, आई फाइंड दिस प्लेस एम्प्टी. आई कैन सी जस्ट अ फ्यू पीपल हियर. देयर इज़ द स्तूपा, अ पार्ट ऑफ द वर्ल्ड पीस पगोडा मिशन. सो यहाँ एंट्रेंस से लेके दिस साइड देयर इज़ अ कैफे एंड अप हियर वी हैव टू गो एंड दैट्स काशी माय अनदर फ्रेंड. Tashi, at least say hi. Hello. This is Shanti Stupa, which is the part of World Peace Pagoda Mission. And this Shanti Stupa is the highest among all the Shanti Stupas in the world. This was constructed in 1991. और इसकी construction को अगर आप ध्यान से देखो, there are two wheels. It's a two-wheel structure. तो ये first वाले wheel में there's a Dharma Chakra with two deers on the either side. और इसके ऊपर बुद्ध की एक statue है. और वहाँ पे वी कैन सी बुद्ध का बर्थ डेथ एंड ऑल्सो हाउ ही कंकर्ड ऑल द डेविल्स वाइल मेडिटेटिंग. तो वी आर गोइंग टू टेक दिस स्टेयर्स एंड गो अप. आई एम नॉट श्योर इफ कैमरा इज अलाउड इन साइड, यूजली नहीं होता. ये जो है फर्स्ट व्हील वाला पार्ट है एंड वहाँ यू कैन सी अ धर्म चक्र विद टू डियर्स. तो हम अभी क्लॉक वाइज डायरेक्शन में जा रहे हैं एंड ऑल्सो आज वेदर जो है थोड़ा ग्लूमी है. यहाँ पे व्हील वन ओवर देन दिस इज द पार्ट टू व्हील टू. सो यू कैन सी ऑल द मेडिटेशन पोस्चर ऑफ बुद्ध हियर. This is the Nirvana stage. And this is the birth stage. यहां से मैन द व्यू.
यहाँ से यू कैन सी टू रेंजेस, ये जो ब्राउन वाला पार्ट जितना है दीज आर लद्दाख रेंजेस ऑफ माउंटेन्स, एंड ये जो है उसके पीछे ब्लैक एंड वाइट दैट्स स्टॉक. क्योंकि आई टोल्ड यू ऑल इन द मॉर्निंग दैट आई एम जस्ट गोइंग टू मीट ऑल माई फ्रेंड्स हियर इन लेह. मीट टाशी हियर हु इज सो बिजी ऑन हिज फोन. टाशी ही इज़ अ वेरी फेमस फोटोग्राफर हियर इन लेह एंड वी आर डूइंग अ रोड ट्रिप टुगेदर वेरी सून. टाशी एनीथिंग यू वॉन्ट टू से टू माई ऑडियंस? चेहरा तो पहचान में नहीं आएगा मास्क पहने. स्तूपा से अभी थोड़ा आगे हम आए ड्राइव करके, एक बिल्कुल ही वीरान सी जगह है एंड वी विल जस्ट सी यहाँ पे अगर हमको कोई फोटोज़ के लिए अच्छे फ्रेम मिल जाए तो. अगर आपको लेह सिटी की मैडनेस और गाड़ियों की हॉन्किंग से थोड़ा दूर जाना है देन दिस इज अ वेरी गुड प्लेस. व्हाट इज द नेम ऑफ दिस प्लेस टाशी? ग्यम्सा. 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 उधर से एक रिवर की आवाज आ रही है तो वी डिसाइडेड टू वॉक एंड देन सी व्हाट्स देयर. यस्टरडे आई हैव बीन फीलिंग सो हैप्पी. ले आके ऐसा लग रहा है ना, आई हैव कम बैक टू मीट द लव ऑफ माई लाइफ ऑल ओवर अगेन. बहुत ज़्यादा पानी है यहाँ पे. ओह शिट, आई मीन आई लिटरली क्रेव्ड फॉर दिस प्लेस सो मच इन द लास्ट 7 months एंड आई एम फाइनली हियर एंड वेरी हैप्पी. Came back from that Shanti Stupa and उसके बाद ये जगह थी. अभी मैं अपने होटल जा रही हूँ वापस से और मेरे साथ साथ अभी आप लोग भी नॉस्टैल्जिक फील करोगे. So my friend owns this hotel. Do you have a room? No ma'am, it's sold out. It's all sold out? Yes. How many of you remember him? I don't know. I'm masked now. You're masked and I'm not masked. Wow. Sunny. And एक बार फिर से मैं पहुंच गई हूँ auspicious hotel. उधर कौन सा खाना खा रहे हैं. Such a great day it was. बहुत ज़्यादा मज़ा आया और मैं वापस से पहुंच गई हूँ अपने फेवरेट सी जगह होटल auspicious. और अगर आपने मेरी लद्दाख की सीरीज़ देखी है पुरानी वाली तो यू नो व्हाट इम्पोर्टेंस दिस प्लेस होल्ड्स इन माय हार्ट. ये होटल
मैंने लास्ट टाइम यहाँ पे बहुत चिल मारे एंड दिस इज़ माई फ्रेंड्स होटल. तो इन केस यू आर लुकिंग फॉर अ वेरी गुड होटल विच इज़ इकोनॉमिकल ऑल्सो इन ले, आई टोटली रिकमेंड दिस ऑस्पिशियस होटल. नॉट बिकॉज ये मेरे फ्रेंड का है इसलिए, बट द हॉस्पिटैलिटी इज़ ग्रेट. तो यू कैन गो बाय माई रिकमेंडेशन. बाकी ये वाला व्लॉग मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ. तो मेजर शॉपिंग नहीं किया आज, तो मे बी टुमारो बिकॉज आई नीड टू पिक अ कपल ऑफ थिंग्स फॉर माई अपकमिंग ट्रिप. तो मैं कल मार्केट जाऊँगी एंड आई विल टेक यू गाइज अलॉन्ग. लेकिन की शॉपिंग मैं दिखाती हूँ आपको नेक्स्ट वाले व्लॉग में. तो लाइक कॉमेंट शेयर एंड टू सब्सक्राइब. सब्सक्राइब करने के कोई पैसे नहीं लगते फिलहाल, तो कर देना. ओके, आई विल सी यू गाइज इन द नेक्स्ट एपिसोड. अंटिल देन, बाय.